فاذكروني اذكركم واشكروني ولا تكفرون. اب میں کس کا شکریہ ادا کروں, کس کو سلام کروں؟ یہ تو میرا اپنا گھر ہے. میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ کوٹلہ والوں نے, میرے گھر والوں نے کبھی میرا سر جھکنے نہیں دیا. افتخار ڈار صاحب نے, ان کی پوری ٹیم نے, شاہد ڈار صاحب نے آج پھر کوٹلہ کو جگایا ہے. میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. اس شاہد ڈار صاحب مجھے کہنے کے بعد, تعلق پتا نا کہ شاہد ڈار جو ہے نا وہ صرف میرا بھائی نہیں, میرا یار بھی ہے. میں کہہ رہے کہ بھائی جس ایک چھوٹی جی میٹنگ کرنی ہے, میں کہا چلو کر لو. میں نے نہیں پتا تھی کہ وہ میٹنگ منڈی کی نہیں ہوئے گی تو پورا کوٹلہ باہر نکل آئے گا. میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا کہ میرے لوگ سیسا پلائی دیوار کی طرح میرے نال کھڑے رہتے ہیں, وہ ہر محاذ وچ میرے نال کھڑے رہتے ہیں. باقی سیاست کے کر کے اب میں اپنے سیاسی محالفین کا ذکر ہی نہیں کرنا چاہتا. اللہ دے فضل و کرم نال اس قابل ہی نہیں کہ میں کوٹلے دے غیور لوکاں دے سامنے ان کا ذکر کراں. اگر وہ غیرت مند ہوں جانا تو سیاسی سوئی ہوئی جاتی. کوٹلہ ہاسپٹل والا افتتاح یاد رکھ دے, نسلوں بھی یاد رکھا دے کہ تو پتر کوٹلے ہوں نہیں جا, کوٹلے نہیں جانا. اللہ دے فضل و کرم نال 8 فروری نو اس دن دے پتھر وجے سی نا, تو ہوں ووٹاں دے پتھر وجے نے. انہوں نے 8 فروری میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا کہ کوٹلے والے نے میری غیر موجودگی بھی اس دن وفا کی اعلیٰ مثال قائم کی تھی. پوری دنیا نے اس دن دیکھا کہ جب کوئی نام نہاد کوٹلے کی زمین یا عزت کو پامال کرنا آیا کہ کوٹلے والے نے اپنے لیڈر کا انتظار نہیں کیتا, انہوں نے باہر نکل کے پتھروں نال گولی کا جواب پتھروں نال دیتا. آج میں دس دیا اللہ کے فضل و کرم نال میں وعدہ کیتا تھی 2008 کے بعد نال کہ اللہ رب العزت نے مجھے زندگی دی تھی, میں سارے بدلے انہاں نوں چکا دیاں گا. اپنے والد تو لے کے حاجی عبدالخالق تو لے کے سارا بدلہ چکا دیاں گا. اور میں سمجھاں تاں وقت 9 فروری آ گیا. اگر ضلع الیکشن نے بھی انہاں نوں عقل سمجھ ہوندی کڑیاں تو لے کے, میں سمجھنا کہ میں ایسی سیاست کی جال بچائی ہے کہ کس کے انہوں کوٹلے رہتا ہے. 8 فروری اللہ نے فضل کرنا اے بجاو تنو میں یقین کرنے کی گل کہنا, تو کڑیاں تو بھی آئے گا, کوٹلے تو بھی آئے گا. تنو پاس کرتے ہیں کہ جو اے مالا کا پتہ بھی میں سمجھ کرتے گا. اے اللہ نے فضل کرنا اتی سیاست کے بعد بڑی دبو دی تھی رہتی سیاست, میرے اللہ نے میرے جسر ہی سار کیا کہ 8 فروری دبو دیا گا. آج میں تمہیں دس دیا اگر تم اتر بجانے نا کہ ایک جواب تمہیں کوٹلے پتھرا نہ دیتا سی اور 1 فروری 8 فروری تمہیں ووٹا کا جواب دے دیا گا. اور اللہ کے فضل و کرم نال اگر تم بدماشا نو لے کے پھرنا پیا, میں تمہیں کہہ دینا 8 فروری تو بعد سرکت نظر آ گئے تو میں پاگل کا پتا نہیں. میں اس محبت کی وجہ تو, اس سیاست کے موج کی وجہ تو خاموش جاؤں. یہاں تک میرے دل دماغ اتنی ہی کمزوری نہیں, میرا وہی خون ہے جڑا پہلا بھی آج بھی وہی ہے. میرے چلنا کہ لوکاں دی عوام دی محبت کا بوجھ میرے اتنے کندھیاں تے ہے کہ میں جدو یہ ویکنا کہ میں اپنے آپ سے ضبط کرنا برداشت کرنا کہ میں امن نہیں ٹوٹن دینا. میری زندگی کا ایک ہی مقصد تعمیر کرنا اپنے علاقے کو, تعمیر کرنا اینا دی سیاست دا خاتمہ. اس تو اگے میری کوئی منزل نہیں. میرا منزل ضلع گجرات دیا 40 سال دیا ناانصافیاں دا بدلہ انہاں کو لینا. اس کوٹلے نو جڑا کئی سال پسماندگی دی رہا اینو تعمیر کر کے اسلام آباد تے لاہور دے برابر لے کے جانا. اللہ دے فضل کرم نال
मेरा बेटा कह रहा है सिकंदर के हॉस्पिटल चिल्ड्रंस पार्क, मेरा पुत्र कुछ देखेगा ए 5 साल मिले ऐसा पार्क बनाऊंगा, मेरे फसा का इस्लामाबाद ही लोग देखा हो। आज अल्लाह के फजलो करम नाल सुई गैस से पैर के बिछड़े ने, मैं समझ के कुछ भी नहीं, अगर खुदा ने हजरत में शहीद साहब के मुसलत ना होता 18 नवाज शरीफ का मैंडेट चोरी ना होता तो अज 2024 अल्लाह के फजलो करम नाल 2024 अज इलाका काफी सोच ना की तामीर हो गया होगा। यह 18 भी साडा मंजूबा मुकम्मल होना थी जो बदकिस्मती अज 2024 मुकम्मल हो जाता है, यह कुछ भी नहीं है। मैं दसा लगे अगले 5 साल अल्लाह ने मौका दिता तो तुम देखोगे कि मैं वेस्ट मैनेजमेंट तंगी साहब ने बनाई, तुम देखो इन्होंने नलायका ने पहले साल ही आके प्राइवेट इदारा से लुट मार की कोशिश की थी, उन्होंने भी तबाह करने की कोशिश की थी, लेकिन अल्लाह के फजलो करने कोटले पहले ना भी साफ सुथरा बनाऊंगा, ज्यादा तंगीद करांगा, लेकिन क्योंकि मेरा एक फर्ज बनता है कि जिन्हें पैसे में कोटले देना इन्हें इसराइलों की देना इन्हें ही खाइए देना उस हिसाब ना देहातों देना, क्योंकि मैं समझना कि जो मुहब्बत कोटले के लोगों ने मेरे की है वही मुहब्बत सरायरंगीर के लोगों ने भी मेहनत की है, वही मुहब्बत खारिया के लोगों ने भी की है, वही मुहब्बत जागे के लोगों ने भी मेरे नाल की है। मेरा फर्ज बनता है कि मैं सारे की इज्जत और सारे की तरक्की और एक फैसला करके निकलिया कि अल्लाह ने जदों तक मैंने इख्तियार दिता मैं तालीम बच्चिया की उन्होंने घर तक पर्दा लेके जाऊंगा। मैं अल्लाह ने मौका दिता यह हॉस्पिटल से कुछ हॉस्पिटल ही, अगर अल्लाह ने मौका दिता तो तुम देखियो कि कोटला हॉस्पिटल को सिविल हॉस्पिटल को मिसाली हॉस्पिटल बनाऊंगा। मैं कहा कि जो लोग इलाज करान गुजरात या लाहौर जाते हैं आने वाले 5 साल बाद अल्लाह ताला को मंजूर है, अल्लाह ने मैं जिंदगी दी, तुम देखोगे कि कोटले के हॉस्पिटल लाहौर के इस्लामाबाद में इंशाल्लाह मैच करेंगे। ऐसे के पार्क ऐसे दहूलत बड़े शहर वालों कम नहीं रहने लगी, उन्होंने गुजरात को तबाह बर्बाद किया है, असि अल्लाह के फजलो करम बगैर किसी वजारत बगैर किसी अहदे को अल्लाह के फजलो करम अपने शहर न अपने इलाके को मसाली इलाका बनाया है। अज भी जाके देखो उन्होंने 30-40 साल का इकतदार उन्होंने अलका खंडराज ने और अल्लाह के फजलो करम सानू सिर्फ 5 साल मिले ने, 5 साल अल्लाह के फजलो करम पंजाब का भी कोई हल्का तो हल्के मैच नहीं करता। अपने बच्चों सहूलत देनी जिन्हों तू असी महरूम है, असी तालीम और दौलत अपने बच्चों को देनी है जिसे तू असी महरूम है। मेरा तो एक ही मकसद है कि असी तालीम सेहत तमीर और तरक्की हर मैदान कम करिए जो मिसाली है साढ़े बच्चे जब असी सियासत को दस कहिए या इस दुनिया से जाइए तो साड़िया औलादा सा फखर कर कि साढ़े व्डे साढ़े वास्ते भी करके गए हैं वो अपना वक्त भी लाया करके गए। मैं भी यकीन नाल कह सकता जिस दिन की मैं सियासत मैंने दी है जिस दिन की कोटले कार की इमारत दी है मैं तू यकीन ईमान नाल कह सकता मैं एक दिन भी ऐसा नहीं होया कि सारा दिन अपनी कार ले रहा तो मैं डेरे जाके ना बैठा वा। मैं अपनी जिम्मेदारी समझ आया अपनी ड्यूटी समझ आया, मैं अज तक भी छुट्टी नहीं की, ईद के भी 3 दिन मैं डेरे जाके बहना आया ताकि मेरे लोगों ने आना था तो मैं पता कि मैं मिलना है। मैं समझा कि मेरी तो दौलत ही मेरे लोग ने, मेरी दौलत ही मेरे भाई मेरे बुजुर्ग मेरे बालक ही मेरे घर मेरी यही विरासत है। मैं देख रहा जी मैं सही देख रहा हाफिज सकीर साहब ने मैं कुट के जप्पा मारे है तो मैं यही पता लगे कि मेरा बालक मैं अच्छ कुट के जप्पा मार रहा है, मैं महसूस होता कि अज अज मेरे बालक आने मेरे पुत्र ने उन्होंने नाल चुपा नहीं दिता। कोटले को अमन की जरूरत है, कोटले को तामीर की जरूरत है, कोटला मोहब्बत का तलबगार है, कोटला शराफत का तलबगार है, कोटला बिजनेस का हब बनना है, कोटले ने तरक्की का हब बनना है। खुदा रा इन्ह हमाकतों छड़ के दफा हो जाओ इतों ऐसी स्टेज ना लेके आवे
कि मैं S2P अगर चला जाऊं, मैं ओनली हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करना खुदा रहा सपोर्टर से रहन करो, दुश्मन के हाथ खेलने में तबाह हो जाओ। तुम समझ लो कि तुम्हारी गलतियां ने तुम्हें तुम्हारी गुंजाइश नहीं छी कोर्ट लगियां बाबा तेरा को इन्हों बुजुर्गों को तुम्हारी कोई गुंजाइश नहीं। मैं दसिया कि मैं सिर्फ अपने वालद की इज्जत वास्ते खामोश, कोई कमजोरियां समझे बाजार का वाक्य मेरे सीने के अंदर रहे है, कोई मत समझे जो वाक्य मैं भुल गया। मैं लम्हा बलम्हा जागना, मैं रात उठना के मेरे दिल तड़पांदा है, लेकिन जिसले मैं मोहब्बत देखना दिल में जबर करना झुक जाना कि मेरिया मावा ते मेरिया भैणा मेरे बच्चे के आखणगे कि इहनू इज्जत इहनू अमारा किस वास्ते दित्ती गई कि साडियां नीला रात दी तबाह कर ले। मैं इस वास्ते आपने ते जबर करना, मैं हुण ही तुहानू गुजारिश करना कि इस दुश्मन दा अल्लाह ताना पण इस दुश्मन नूं अल्लाह दे फजल करम नाल जदों तक मालक ते पुत्तर दी जिंदगी रही इन्हों की नसल को तबाह करके छाँगा, इन्हों की आज अल्लाह का शुक्र है ए मीटिंग ने सिर्फ एक इफ्तिहादार ने की थी, सिर्फ कल्ले इफ्तिहादार ने अपने नौजवानों को जमा किया। ये सोच जिस दिन पूरा कोटला पाड़े मंडी निकलेगा उसे तेरी को गुंजाइश बचेगी या जिन्हों लैके तू फिरना पाया अल्लाह के फजल करना उन्होंने जो शर्म आती कोई थोड़ी हजार भी तो समझ ले कि पत्थर साढ़े वास्ते थोड़ी जी निशानी है इधर की, लेकिन नहीं इंशाल्लाह अठ फरवरी नू मेरे नौजवानों ने मेरे पाइया ने मेरिया मावां भैणा ने इन्हों की इबरतनाक शिकस्त करनी, इन्होंने ऐसा सबक सवाना, इन्होंने दस देना कि तुम्हारी कोटले से बड़ी दूर की गल गुजरात की सियासत की कोई गुंजाइश नहीं। मेरे बुजुर्गो मैं अल्लाह का शुक्र अदा करना आज के दिन तक जितनी सियासत की किसी बरसाती का सहारा नहीं टूट गया, किसी थानेदार की सियासत का सहारा नहीं टूट गया, सिर्फ अल्लाह को मांगे। आज भी मैं यकीन न कहना कि बस अल्लाह की जात पे यकीन, मैं समझा कि जितनी मोहब्बत है ये सिर्फ अल्लाह की वजह से। मैं जिस काबल लेना के बहुत कमजोर गुनाहगार आदमी हूं, मैं समझा कि मेरे अल्लाह की मदद और नुसरत कि मेरे पाइया का मेरे नौजवानों का मेरे बच्चों का दिल मेरे दिल न धड़कद है। मेरे एक उस्ताद उन्होंने भी एक दफा एक महाज किसी ने पूछा कि अगर मेरा दिल कर रहा है मिठी स्कंजवी पीने दे, कि उन्होंने कहा यार मेरा तो दिल कर रहा है कि मैं तो अपने खून की स्कंजवी पिया, जब मैं अपनी मुहब्बत देख रहा मैं कहना कि अल्लाह टर्की में कुछ भी नहीं इस मुहब्बत के बदले, ऐसे इलाके ने ऐसे हल्के ने जो मेरे नाल वफा कायम कर दी, जो मेरे नाल मुहब्बत कायम कर दी, मनु तो 1998 नहीं बोलता उदू ही जब मैं बच्चा थी इस कोटले ने तन तनहा मेरे नाल ऐसी वफा कायम की थी पूरे पंजाब की पुलिस मनु ना चुका सकी। आज तो अल्लाह का फजल है, आज तो अल्लाह का शुक्र है कि सिर्फ कोटला नहीं पूरा एक एने बाग है, आज तो पूरा लोग आवाम का समंदर है मेरे नाल अल्लाह ताला के फजलों करने नाल कोई ताकत मैंने जुगा नहीं सकती। आज तारी किसी बैसाखी का सहारा नहीं टूटिया, जब भी तकलीफ मुश्किलात देखे उन्हें अल्लाह की तरफ रजू की थी, अल्लाह को मंगया कि सवेरे उठा तो अल्लाह पाक ने मेरे लोगों के दिल मेरी मोहब्बत पाई, मेरे लोग हर मैदान शीशा चलाई दीवार की तरह मेरे साथ खड़े ने। मैं कितना भी शुक्रिया अदा करा काम, मैं समझना कि आज फिर वफा का पहले का भी बद रिश्ता कर, मैं भी अल्लाह तला को दुआ मांगना कि अल्लाह मैं भी जिंदगी सांस के आखिरी सांस तक खून के आखिरी कतरे तक थोड़ी इज्जत हुरमत से कोई आंच ना आवन दिया, तमीर और तरक्की से कोई आंच ना आवन दिया, तमीर और तरक्की और मुस्तकबिल सवार वास्ते कोई कसर ना छा। मैं पूरे मेरे ताजरा का भी सारे बुजुर्गों का सारे पाइया का सारिया बड़िया मावं भैं बेटिया का दिल की थल ग्रांग शुक्रिया अदा करना, अल्लाह ताला तुहानू जराए खैर ता फरमा और मेरा तुहाडा रिश्ता हमेशा सांस आखिरी सांस तक कायम और कायम रहे। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करना कि अल्लाह ने मैनू
मैनू अपनी औलाद ना ज्यादा मुखलिस औलाद दे दी है। मेरे को कोई अल्फाज नहीं कि मैं इस रिश्ते की गल करा। अल्लाह ताला को याद करना कि अल्लाह मनु मेरे भाइयों को हमेशा तुम्हारी वफा करना, तुम्हारी खिदमत करनी, अल्लाह तौफीक फरमाना। अल्लाह मेरे को कदे भी कोई गफलत ना आवे, कोई लापरवाही ना आवे, कि अल्लाह मैं तुम्हारी खिदमत में कोई नहीं, मेरे खानदान, मेरे भाइयों को, मेरे साथियों को कोई कमी पेशी ना रहे। अगर मां दी किसी भी स्टेज पे कोई गलती कुदाई मेरे बंदे दे दिल दिल दे अंदरों माफी का दुआ मांगना। मैं हमेशा हमेशा अल्लाह को दुआ मांगना कि अल्लाह मेरे वालद की विरासत है, मैनू यदि मैं आखिरी दिन तक खिदमत करता रहा, क्योंकि तुसी ही मेरा सरमाया हो, तुसी ही मेरी औलाद हो, तुसी ही मेरे वालद की दराज हो, तुसी मेरे चाचे मामे हो, तुसी मेरे सारे रिश्ते हो। मैं हर रिश्ते बचपन को महरूम आ। मैं समझा कि अल्लाह का शुक्र है कि अज तक मैं किसी रिश्ते की कमी मेरे बुजुर्गों ने, मेरे भाइयों ने, मेरी मावं ने महसूस नहीं होने दी। मैं जितना भी तुम्हारा शुक्रिया अदा करा काम है, गुंजाइश नहीं, अल्लाह के फजलों करम नाल 8 फरवरी कोटले के अंदर तुहानू इबादत का अंजाम मिलेगा। बहुत शुक्रिया।